नमस्कार दोस्तों। आज की वीडियो में हम बात करेंगे सिनारेस्ट ड्रॉप के बारे में। तो इसका ड्रग नेम है पैरासीटामोल, फेनिलेफ्रिन, हाइड्रोक्लोराइड, क्लोरफेनारामाइन, मेलेट। तो इसके यूजेस के बारे में बात करते हो। सिनारेस्ट सिरप का उपयोग मुख्य रूप से बच्चों में सर्दी, जुकाम, नाक बहना, छींक आना, आंखों से पानी आना, बुखार और बदन दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। इसके मुख्य उपयोग और फायदे: सर्दी और जुकाम, बुखार और दर्द, बंद नाक, एलर्जी के लक्षण। सावधानी: इस दवा का इस्तेमाल अपनी मर्जी से बिल्कुल न करें। इसे हमेशा योग्य डॉक्टर की देखरेख में लिया जाना चाहिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।